भाई इधर बाथरूम कहाँ पे? अरे जोर से बता जल्दी। आगे क्या? हे गाइस, व्हाट इज अप? कैसे हो आप सब? आज के वीडियो में तो आपको बहुत ही मजा आने वाला है और वीडियो पूरा देखना। वीडियो में तो आज बम फूटने वाला है, देखना आपका वीडियो। चलो चलते वीडियो की तरफ, लेट्स गो। भाई इधर बाथरूम कहाँ पे? भाई इधर 2 नंबर किधर पे? भाई यार उधर जाऊँ। Excuse me bro, where washroom you know? There, I saw it. It's like maybe Outside, huh? 200 meters here. Okay, okay, thank you. Excuse me, इधर बाथरूम कहाँ पे? यहाँ पे बताओ जल्दी। नहीं मुझे नहीं पता। भाई इधर बाथरूम कहाँ पे पता है क्या? No. भाई इधर बाथरूम कहाँ पे? अरे जोर से बता जल्दी। आगे क्या? आगे हाइट। हे गाइस, फाइनली मुझे बाथरूम तो मिल गया। आप सबको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो को लाइक करें, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। मुझे बाथरूम फिर से लग गया है, मैं जरा जाके आता हूँ, ठीक है? आप लोग जब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाय।